नमस्कार एम एस झिरो फोर मीडियामध्ये आपलं स्वागत आहे ठाण्यातील वाघळी स्टेट पोलीस स्थानकातून आपण सर्व लाइव दृश्य पाहतोय मुस्लिम धर्मियांचे पहिले धर्मगुरू मोहम्मद पैगंबर यांच्याबद्दल कोणीतरी एक आक्षेपार्ह वक्तव्य केलेलं आहे त्याच वक्तव्याचा निषेध करण्यासाठी व वा, वागळे स्टेट पोलिसांकडे न्याय मागण्यासाठी त्या व्यक्तीला अटक करा अशी मागणी करत या ठिकाणी आपले सर्व तरुण मुस्लिम बांधव या ठिकाणी जे इथे दाखल झाले आहेत आपण सर्वप्रथम काय नेमकी घटना घडलेली आहे ये अपन शाहरुख और तेज सर्व सहक जाएगा घटना है कहीं का उल्लेख के संदीप भाई एक धर्म गुरु है जिनका नाम है राम रामगुरु राम गुरु गगनगिरी गगनगिरी महंत राम गुरु गगनगिरी गरु गरु जिनका रहना वैजापुर संभाजी नगर में है उन्होंने बहुत ही गलत टिप्पणी हमारे जो नबी है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उन्होंने जो टिप्पणी करी है बहुत ही गलत है आज हम उसका विरोध करने के लिए वागले पुलिस स्टेशन में आए हैं और जिस तरह भारत में संविधान ने हर एक को अपना रिलीजन मानने का जो दर्जा दिया है अगर कोई बंदा उस रिलीजन के खिलाफ में बात करता है तो उसके खिलाफ में कई ऐसे सारे संविधान ने हमारे कानून बनाए हैं जो उनके विरोध में भी जाते हैं तो आज हमारा यहाँ पे आने का मकसद यही था कि वो जो महाराज जी ने जो शब्द कहा है उनका हम कड़ी से कड़ी विरोध करते हैं और वागले पुलिस स्टेशन के अंदर आज हमने यहाँ के पुलिस अधिकारियों से बात भी की उनका ये कहना है कि हमें दो दिन का आप टाइम दीजिए हम लोग हमारे वरिष्ठों से बात करके हम लोग ज़रूर आपकी एफ लेंगे और हमारा यहाँ यार आज आना इसीलिए था कि सबको अपना अपना धर्म मानने की और उसके ऊपर खड़े होने की यह हिंदुस्तान का संविधान ने हमको अधिकार दिया है उसी के तहत आज हम लोग जो गलत हुआ है उसके खिलाफ़ में कार्रवाई की मांग के लिए यहाँ पे आए थे मैं इतना कहना चाहूँगा जय हिंद जय महाराष्ट्र सर कैसा समझना और बोलना ये है मेरे भाई कि सबसे पहली बात हम जहाँ खड़े हैं वागले पुलिस स्टेशन के पास और यहाँ पे ये यह माहौल यहाँ पे है हिंदू मुसलमान एक होकर रहते हैं मगर आज मुसलमानों के जो प्रॉफिट हैं मोहम्मद साहब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके खिलाफ़ एक पंडित जी हैं जो कि एक जगह पे बैठकर ऑन द कैमरा ऑन द रिकॉर्ड एक बात करते हैं और तहमत लगाते हैं बल्कि हमारी ज़ुबान में कहा जाए गुस्ताखी करते हैं तो आप लोगों से ये कहना है मेरे भाइयों के नबी सल वसलम की ज़ात पर आपकी शान में गुस्ताखी उस बंदे ने की है और हम लोगों ने यहाँ पर आकर अपने ईमान का सबूत दिया अपने ईमानी जज्बे का सबूत दिया और ऑफिसर्स को हमने इस पे कम्प्लेंट की है और मांग की है कि इस पर एफ होनी चाहिए और यहाँ के ऑफ़िसर्स ने यहाँ के लोगों ने यहाँ के कार्य यहाँ के जो अधिकारी हैं उन्होंने कहा है कि आप दो दिन का टाइम दीजिए हम इन श्रा करेंगे और दूसरी बात यह है मैं उन नौजवानों से कहूँगा जो इस इलाके के रहने वाले हैं इस इलाके में कई ऐसे लोग हैं जिनको मालूम है और कुछ लोगों को मालूम नहीं है और मैं चाहता हूँ नौजवानों से खास करके कि आप लोग इस बात का बहुत ख्याल रखें ये दो दिन का टाइम दिया गया ऑफिसर्स की तरफ से हमें तो आप हजरात बिल्कुल भी कोई ऐसा काम ना करें जिससे आपको परेशानी हो अपने जज्बात पे काबू रखें अपने आप पर काबू रखें और दूसरी बात यह है आखिरी बात अर्ज कर देता हूँ कि दूसरी बात ये है इन शाह गुस्ताखे रसूल को सजा होगी इन शह होगी इनशाला होगी या ठिकाने अपन पा सकते कि वीरेंद्र सावंत कमेंट करता है एम एस झिरो फोर मीडिया धार्मिक तेढ वाढतील अशा बातम्या देऊ नका तर मी कधीच कोणाला काही रिप्लाय देत नाही कोणी शिवाय जरी दिल्या तरी पण मात्र वीरेंद्र सावंत मी तुम्हाला सांगू इच्छितो की ती काय वक्तव्य आहे ते वक्तव्य मी मगाशी ऐकलेलं आहे आणि तो कोण तो व्यक्ती कोणत्याही जाती धर्माचा जरी असेल जेव्हा जेव्हा समाज एखादा बोलवतो तेव्हा आपलं जाणं हे मी कर्तव्य समजतो मग तो हिंदू समाज असो मुस्लिम समाज असो ख्रिश्चन असो शीख असो प्रत्येकाला संविधान आपला अधिकार दिलेला आहे आणि तो अधिकार मांडण्यासाठी ही व्यक्ती हे जे समाज या ठिकाणी आला होता म्हणून मी या ठिकाणी लाईव्ह करायला लागलो तर वीरेंद्र सावंत तुम्ही जर ही बातमी बघत असाल तर मी कधीच कोणाला प्रत्युत्तर देत नाही कारण मी कधी जात धर्म मानत नाही हे माझ्याकडनं तुम्हाला उत्तर मी कधीच उत्तर देत नाही ठीक आहे काय सांगाल भाई ऐसा आहे की जो हे भाषण जो जिसने भी दिया है। वो कोई जाति जाती कोई धर्म के ऊपर हम नहीं देख रहे क्योंकि लब्यज फाउंडेशन के माध्यम से मैंने अभी दो दो महिना राम रामनवमी का परमिशन निकाला रामनवमी का परमिशन हम लोग ने हजूरी में बायका था परमिशन लेके किए थे यही वाकिल पुलिस स्टेशन पर मुझे बोला गया था कि भाई कुछ भी होगा उसके ख़िलाफ़ तुम्हारे पे गुना दाखिल होगा फिर भी मैंने मेरे लेटर पेड पे देखे मेरे लोगों के लिए मैंने जो हमें हिंदू मुसलमान मेरे लेटर पेड पे शिवाजी महाराज बाबा साहेब और ए अब्दुल कलाम का फोटो है एक मिनट जो हम लोग कोई जाति या कोई धर्म मानने वाले नहीं है हम लोग सब लेके सबकी सबका साथ सबका विकास पर हम लोग भरोसा रखते अल्लाह के नबी के सामने जिसने गुस्ताखी किया है तो हमको बोलने का मतलब वही है कि भाई आज के टाइम हमारे सऊदी अरबी का दौर नहीं है कि उसकी हम लोग उसको साथ गलत कर या उसको फांसी दे सके उसके जो भी कर सके कर सकते क्योंकि मेरे बाप दादा के ऊपर कोई बोलेगा मैं झेल सकता हूँ मेरे नबी के ऊपर कोई बोलेगा तो कोई मुसलमान झेलेगा नहीं कुटे नभी का पूरे हिंदुस्तान की पूरी दुनिया के हम नबी है वो कुटे थे आज के दिन परसों के दिन हुआ है और वीडियो वायरल होते होते अभी हुआ है तो ये मुसलमानों को समझाने सम, का जो टारगेट किया जा रहा है तो ये अपना जो भड़काने का अपना विषय निकाला जा रहा है तो इसके लिए एक ही चीज़ है कि हमारी सी मांगनी है कि उसके ऊपर एफ आई आर करो क्योंकि हमारे मौलाना ने सिर्फ एक वाक्य दिए थे कि भाई आज कुत्तों का दौर है कल हमारा जमाना आएगा तो उनके ऊपर अभी तक उनका ताबा घूम रहा है सभी जो मुफ्ती सलमान अज़िरी का तबा अभी तक घूम रहा है तो कानून सभी के लिए है दो दिन का हमको आश्वासन दिया हुआ है दो दिन के बाद नहीं हुआ तो हम धरना प्रदर्शन जिला पर जिला जिला पर, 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 पर कलेक्टर के सामने करेंगे सर का आपलं नाव आहे हां मी एडवोकेट मोहम्मद आरिफ पंसर्गी सबको मेरे तरफ से सलाम आज मी आणि कोहिनूर ग्रुप ठाणे यांच्या तर्फे आलेलो आहे कोणीतरी पंडित आहे ज्यांनी आमचे हजूर सल्ला वसलमचे ह्याच्यामध्ये त्यांनी गुस्ताखी केलेल्या आहे त्याबद्दल आम्ही इकडे आलो होतो पोलीस स्टेशनला वागले पोलीस स्टेशनला आम्ही तक्रार देण्यासाठी आलो होतो पण तक्रारीचा मिस् माने म्हणून इन्स्पेक्टर आहेत त्या साहेबांनी सांगितलं की आम्हाला वरिष्ठांकडनं परमिशन घ्यावं लागेल त्याच्यानंतर परमिशन घेतल्यानंतर तुम्हाला दोन दिवसामध्ये आम्ही त्यांच्याविरुद्धात एफ आय आर दाखल करू माँजे लोग विनंती आए हाथ जोड़ने विनंती आए आपले मुस्लिम बानधवना कि शांतता रखा ठेवा हुआ अपने जज्बातों को अपने पास ही रखिए आगे किसी के साथ कुछ ना बोलिए यही मेरी आप लोगों से खास करके निवेदन है आप लोग शांतता बनाए रखे अपने हज़ूर सल अल्लाह वम ने भी ये कहा है कि सब्र सब्र ही सबसे बड़ा हमारे कौम के लिए सब्र ही सबसे बड़ी हथियार है इसलिए आप लोगों से यही निवेदन है कि आप लोग सब्र कीजिए इन और इन दो दिन बाद हम इनके खिलाफ में एफ आई आर होगा जरूर हो सरुजा शांत आह्वान पुलिस ने शांतता देखिए शांत आह्वान हैदेसी मार्ग ने लड़ना का। आ, संदीप भाई देखिए वाघली पुलिस स्टेशन के जो पुलिस ऑफिसर्स हैं वो लोग ने हमको दो दिन का टाइम टाइम मांगा है और उन्होंने हमें पूरा आश्वासन दिया है कि हम लोग इसके ऊपर कुछ कठोर कार्रवाई करेंगे और मैं लास्ट में मेरी बात कंक्लूड करते हुए ये बात कहना चाहूँगा कि हमारे जो मौजूदा महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री साहब है एक जी शिंदे साहब और जो महाराष्ट्र के डिप्यूटी चीफ मिनिस्टर है देवेंद्र जी फडनवीस साहब और अजीत दत्ता पवार साहब मैं इनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि इसके ऊपर कठोर से कठोर कार्रवाई की जाए और और जितने यंगस्टर लोग हैं मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हैं इनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग शांति रखिए और कानून पे ज़्यादा भरोसा किए भरोसा करें और संदीप भाई जैसा की आपने सवाल किया कि अगर को कुछ रिस्पॉन्स नाही मिळाला हम लोग कोर्ट में जरूर जाएंगे जय हिंद जय महाराष्ट्र तर आपण या ठिकाणी पाहू शकतो की मुस्लिम बांधव जे ते ठाण्यातील हा वागळी विभाग असेल किंवा ठाण्यातील विविध भागातून हे जे मुस्लिम तरुण आहेत हे बांधव आहेत या ठिकाणी न्यायाच्या अपेक्षित आहेत दोन दिवसात जर आम्हाला न्याय मिळाला नाही तर कायदेशीर मार्गाने आम्ही लढू अशी मागणी त्यांनी केलेली आहे मुस्लिम धर्मीयांचे पहिले धर्मगुरू मोहम्मद पैगंबर यांच्या बाबतीत एका व्यक्तीने जे आहे ते आक्षेपार्ह वक्तव्य केलं होतं नाशिकमधली ती घटना आहे आणि त्याच घटनेचा निषेध या सर्व बांधवांनी या ठिकाणी केलेला आहे एम एस झिरो फोर मीडिया ठाणे